जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। माता काली और बाबा की कृपा आप सभी पर बनी रहे, ऐसी मैं भी माँ से कामना करती हूँ। आज का जो विषय है वो ये है कि छत पे हमें छम छम की आवाज़ें क्यों आती हैं, या आपके घर का जो मेन गेट है उस पे हमें आवाज़ें क्यों आती हैं। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। कि बहुत सारे बच्चों के ये प्रश्न आते हैं कि रात के समय उनको ये एहसास होता है कि उनके घर की छत पे छम छम की आवाज़ें आती हैं या उनके घर के मेन गेट पे आवाज़ें आती हैं। तो ये किस वजह से होता है कि रात के समय ही आवाज़ें आती हैं? ये क्यों होता है? क्या ये निगेटिविटी है या क्या है? तो अक्सर बच्चे ये बातें मुझसे पूछते हैं। तो देखिए, अगर रात में कोई भी चीज़ आवाज़ करती है तो ये तो आप भी सब जानते हैं कि ये जितनी भी आत्माएं विचरण करती हैं वो सब रात के ही समय करती हैं। ठीक है, तो जिनके ऊपर ये तंत्र क्रिया होती है, जिन भी घर वालों के ऊपर तंत्र क्रिया, मारण क्रिया या जो भी ये चीज़ें गलत चीज़ें होती हैं तंत्र के माध्यम से जो घरों पे भेजी जाती हैं, वो रात के समय में ही आपके घर में आने के लिए आना चाहती हैं। तो बहुत कभी कभी ये भी होता है कि आपको रात के समय कोई आवाज़ लगाता है और वो आपको आपका नाम लेकर के पुकारता है और आपको ऐसा लगता है कि जैसे कोई जानकार ही है या कोई घर का सदस्य ही है जो आपको रात को आवाज़ लगा रहा है। और अगर आप उसकी बात का, वो 3 बार आपको आवाज़ लगाता है और अगर आप 3 बार में उसकी आवाज़ को आप सुन करके आप उसकी आवाज़ को जवाब देते हैं तो कहीं ना कहीं वो तंत्र के द्वारा जो भेजी हुई चीज़ें हैं वो प्रवेश कर लेती हैं। ये तो आप भी जानते हैं, आज का समय जो समय चल रहा है उस समय में ये चीज़ें बहुत प्रबलता के साथ आगे बढ़ रही हैं, क्योंकि एक ईर्ष्या एक ऐसी वस्तु हो गई है जिस ईर्ष्या के वश होकर के कोई आपसे, चाहे आपका वो परिचित हो, आपका रिश्तेदार हो, कहीं ना कहीं वो आपसे दुश्मनी लेने के लिए बैठता है। और दुश्मनी अगर उसका कोई और बस नहीं चलता, आपका काम तरक्की पे चल रहा है, तो वो कहीं ना कहीं इस रूप में आकर के आपसे दुश्मनी निकालता है। कितने ही ऐसे बच्चे हैं जो इस तरह की परेशानियों का सामना करते हैं और वो चौकी पर आते हैं और माँ से ये बातें पूछते हैं कि माँ, हमारे घर में पहले हमारे घर में बहुत सब कुछ अच्छे से चल रहा था, काम धंधा भी अच्छे से चल रहा था, लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ कि एक एक पैसे की किल्लत हो गई। पैसे, धंधे, जो भी हमारा रोजगार था वो बिल्कुल बंद के कगार पर है। तो वो सब सोचते हैं कि समय समय तो है ही एक बहुत बड़ा काल चक्र है, तो वो चीज़ तो है ही, लेकिन साथ साथ में आज के समय में तंत्र प्रयोग बहुत ज़्यादा प्रबलता के साथ आगे बढ़ रहा है। इसी प्रबलता के कारण कौन दुश्मन है कौन अपना है, आज के समय में ये जानना मुश्किल हो जाता है। तो जो कुछ नहीं कर पाते हैं वो इन सब चीज़ों का सहयोग लेकर के दूसरे आदमी को बर्बादी की तरफ पहुंचा देते हैं। कोई विश्वास करे या ना करे, लेकिन हाँ, ये बहुत सारे ऐसे रोग भी लग जाते हैं जिनको हम डॉक्टरों के यहाँ जाते हैं, लेकिन डॉक्टर भी उनका कोई इलाज नहीं कर पाते, लेकिन वो रोग हमारे शरीर से नहीं निकल पाते हैं। तो कहीं ना कहीं उनमें भी तंत्र बाधा या मारण प्रयोग किया जाता है जब इस तरह की परेशानी होती है। तो जो आज की जो बातें हैं कि छत पे छमछम की आवाज़ आती हैं और क्यों आती हैं, उसका रीज़न बताती हूँ। देखिए, जब आपके ऊपर कोई मारण क्रिया करता है या चौकी या मूठ आपके ऊपर भेजी जाती है, तो वो क्या होता है कि जब रात का समय होता है, लगभग जो समय ये होता है, ये 11:30 से लेकर के 3:30 बजे तक के बीच में ये चीज़ें प्रबलता के साथ घर में आना चाहती हैं। जिसने भी आपके नाम से या आपके ऊपर ये सारी चीज़ें क्रिया करवाई जाती हैं, वो क्या करते हैं, वो रात में ही इन आत्माओं को या इन चीज़ों को, इन गलत शक्तियों को वो भेजते हैं। तो क्या होता है कि जब रात में आप सो रहे हो, सोते सोते आपको लग रहा है कि आपके छत पर बहुत तेज से कोई आवाज़ कर रहा है, कोई छमछम की आवाज़ आ रही है, कोई ऐसा लग रहा है जैसे कोई घुंघरू पहन करके चल रहा है। तो जो बच्चे पूजा भक्ति में हैं वो ये कंफ्यूज हो जाते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि कहीं माँ तो नहीं आ गई हैं, माँ तो आवाज़ नहीं कर रही है कि पायल की आवाज़ भी आ रही है, घुंघरू की आवाज़ भी आ रही है और धमधम की आवाज़ आ रही है। लेकिन मैं उन बच्चों को बताना चाहती हूँ कि अगर आप ये सोचते हैं कि माँ हैं, तो नहीं, माँ कभी भी रात में अपने बच्चों को नहीं डराती हैं।
और ये चीज़ें, ये जो आवाज़ें आती हैं ये दूर से आती हैं, मतलब छत पे आपको महसूस होती हैं। और अगर माँ किसी को अनुभव कराती हैं तो वो उसको बहुत पास से अनुभव कराती हैं। और फिर वो डर वाली बात माँ कभी भी अपने बच्चों के साथ ये नहीं करती है कि बच्चा जिन चीज़ों से डर जाए, माँ वो कभी भी एहसास अपने बच्चों को नहीं कराती हैं। तो एक ये चीज़ें बहुत क्लियर कर दीजिए, जो बच्चे पूजा पाठ करते हैं उनके साथ ये चीज़ें होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि माँ है उनके साथ में, माँ के अनुभव अलग होते हैं, ये अनुभव अलग होते हैं। ये असुरी शक्तियाँ होती हैं जो हमें सिर्फ डराने के लिए भेजी जाती हैं, या हम पे गलत प्रयोग करने के लिए हम पे भेजी जाती हैं। तो रात में अगर इस तरह की आपको आवाज़ आ रही है तो आपको इसके लिए थोड़ा सा सावधान होने की ज़रूरत होती है। अगर ठीक इसी तरह से अगर आपके मेन गेट पर इस तरह की कोई आवाज़ हो रही है, कोई ऐसा लग रहा है कि आपको आपका मेन गेट आपको कोई बजा रहा है, मेन गेट खटखटाने की आवाज़ आ रही है, इस तरह की आवाज़ सुनकर आप गेट खोल देते हो। और जब आप ये गेट खोलते हो तो जिसने भी आपके ऊपर इस तरह का कोई तंत्र किया हुआ होता है और जो उसने वो गलत चीज़ें भेजी हुई होती हैं तो वो आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। तो उसके बाद आपके घर में बहुत सारी परेशानियां शुरू हो जाती हैं, आपके घर में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, बीमारियां हो जाती हैं, पैसे तक की दिक्कत आपको आने लगती है, पैसा व्यर्थ में ही आपका इधर उधर लगने लगता है, सुख शांति आपके घर में बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो ये कहीं ना कहीं एक तंत्र क्रिया ही है आपके घर में, ये पक्का अनुभव हो जाता है। ये एक अनुभव है कि आपको तंत्र की आपके ऊपर हुई है। दूसरा कारण क्या होता है कि मान लीजिए आपका घर चौराहे के पास, रेलवे लाइन के पास या शमशान के पास है, तो उन घरों में भी बहुत ज़्यादा ये चीज़ें होती हैं। तो अब अगर जिनका घर इन सब चीज़ों के आसपास है तो ज़रूरी नहीं उनके ऊपर किसी ने तंत्र क्रिया हो, क्योंकि यहाँ चौराहे के आसपास, रेलवे लाइन के आसपास या शमशान के आसपास बहुत सारी अतृप्त आत्माएं हैं जो भटकती हैं। और वो भटकती हुई आपके घर में आपके गेट के आकर के गेट खटखटाती हैं, क्योंकि वो आपके घर में आना चाहती हैं और कहीं ना कहीं वो एक शरीर लेना चाहती हैं जिससे उस शरीर पर उनका कब्जा हो जाए। तो इस वजह से भी ये चीज़ें आपको आवाज़ लगाती हैं और आपके गेट को खटखटाती हैं। तो अगर इस तरह की आपको इस तरह की आवाज़ें आएँ अपने गेट पे, अगर कोई आपको आवाज़ लगा रहा हो या आपको रात के इस समय में कोई आपके गेट खटखटा रहा हो, तो आपको गेट बिल्कुल भी नहीं खोलना है। इस चीज़ की सतर्कता आपको बरतनी है। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको ये पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।